जिस औरत के खाना बनाते हुए बार बार जुबान पर यह दो शब्द आते हैं, ऐसी औरत बहुत खास होती है। आइए जानते हैं उससे पहले। हे माता लक्ष्मी, आपसे प्रार्थना है कि जो भी व्यक्ति इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करे और कमेंट में अपने नाम का पहला अक्षर लिखे, उसकी मनोकामना 1 महीने में पूरी कर देना। नंबर 1 है जी। महिला की जुबान पर खाना बनाते हुए बार बार उसके इष्टदेव का नाम आता है या इष्टदेव का भजन आता है, तो ऐसी औरत बहुत खास है और भाग्यवान है। और दूसरा है जी, औरत के खाना बनाते हुए जुबान पर अपने माता पिता का नाम आता है, तो ऐसी औरत बहुत खास होती है।